नमस्कार भाइयों। जब जब मौसम पलटी मारता है, मौसम बदलता है, तो नज़ला, जुखाम, खांसी, बुखार ये छोटे छोटे बच्चों को विशेष रूप से अपने लपेटे में ले लेता है। नाक बहती हो, जुखाम बिगड़ गया हो, बुरी तरीके से हालत हो गई हो, इसके लिए एक छोटा सा घरेलू नुस्खा मैं आपको बताऊंगा। आप मुलहटी, दालचीनी, गिलोय और छोटा पीपल, ये चारों चीज़ ले लें बराबर मात्रा में। समान मात्रा में लेने के बाद इन चारों का पाउडर बना लें। इनका पाउडर बना के आप रख लें। और तुलसी के 20 पत्ते और अदरक, इन दोनों को कूट के बहुत अच्छे तरीके से, और इनका 2-3 चम्मच जो है वो जूस, आप इनका रस जो है, अर्क जो है वो निकाल लीजिए। उसमें पीपल, गिलोय, दालचीनी और मुलहटी का जो पाउडर आपने बनाया है वो उसमें मिला के और छोटी छोटी गोलियां आप बना लें। 2 गोली छोटी सुबह, दोपहर और शाम शहद में मिला के उसको चटा दें। जिसको साइनस हो, बदगोश्त हो, नज़ला बिगड़ गया हो, नाक बह रही हो, छींक ज़्यादा आ रही हो, सब समस्याओं का निदान करेगा। तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपसे प्रार्थना करूंगा कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे लोग इसका फ़ायदा उठा सके। जय हिंद।